मांझे में चील फंस गई है, तार से जुड़ा हुआ है मांझा, उसके पंख में फंसा हुआ है। उसको कोशिश कर रहे हैं छुड़ाने की। पूरा पंख खराब हो रहा है इसका धीरे धीरे। पीते मर जाएगी। बड़े भाई डालना है डायरेक्ट पत्ती किलो आ जाइए, वो अलग है। मुश्किल से